सुखा 10 शैम्पू पूरी दई प्यारी प्यारी ओए भाई जी भाइयों जाओगा कि ना देर जाऊंगा। अरे शीशो केम चेक रखे शीशो तो धुंध है। अच्छा दिखा को नहीं ठंड ज्यादा लगे अब धुंध बंद कर देंगे 1 मिनट रुको फिर हेलमेट उतारो अब लगाओ भाई जी शीशो लगाओ अब फूंक मार के देखो पहला जी हमारा ठीक है कौन जमा महत्वपूर्ण ट्रिक है जी कि आपकी जिंदगी में भी सर्दियां बहुत अहम रोल निभावे अब आ धुंध जी की परेशानियों सब बन रही है खास तौर ड्राइवर खातर मोटरसाइकिल खातर तो आ चीज यूज कर लियो थे 1 रुपये 1 महीने में खर्चो है 1 मिनट की मेहनत है सिर्फ जगह ड्राइवर भाई है जी स्कूल की वैन चलावे तो बच्चा ने ठंड लगे शीशो खुलो रखना पड़े क्योंकि उस जगह मोटरसाइकिल वाला ने हेलमेट ऊंचो रखना पड़े ठंड लगे तो यूँ सर्दी लगे चश्मा वाला जगह बुजुर्ग है भाई चश्मा लगा डाटो मारा चश्मा पर भी उस जमे इन चीज की गारंटी है यूज कर लीजिए जो धुंध जम जाए ओस जम जाए मेरो चैलेंज है कोई जमा के दिखा दे धुंध या ओस भी में तो आप वीडियो है इन आगू आगे बताइए दूसरा भैया ने बढ़िया चीज़ें फॉलो करनी चाहिए ज़िंदगी में बनानी चाहिए काम दे यूँ ज़्यादा से ज़्यादा परेशानियाँ कम होगी ठंड लगने बचोगा ज़िंदगी सेफ रहेगी जी किन्ने जाओ भाई जी कराया कि नो शीशो कैम खोल रखे दिखा को नहीं इलाज कर दो हेलमेट उतार के दो 1 मिनट और अब बनी ताई एला बात ताई थाने शीशो उगाड़ने की जरूरत को नहीं हवा मारियो फूंक मारियो पूरी टिका के जमा अब जठा रेड होनी शैम्पू जी साइड में थोड़ी जगह रह रही है बट साथियों इस सर्दी के टाइम में हेलमेट ज्यादातर देखा नहीं दिन के जगह भी साथी नू इन्हें कोई ड्यूटी पर जाए काम धंधा पर तो भाई इं रख इं थान मेरे आवाज कंट्रोल हो फेस पर बहुत ज्यादा लगे तो ठंड लगने का बहुत ही ज्यादा असर हुआ है अब वो देखो हेलमेट बंद है सी आप आज की सांस लेवा नहीं बस सांस ओ सिंह ऊपर जम जाए इन थाने एक तरीको दिखाऊं दूर करने का देखियो एक ही सेकंड देखो शैम्पू पूरी रिपेयर मैं आज कई ने करके दिखाना वो देखो ट्रीटमेंट चाहे गाड़ी को शीशो है गाड़ी रंग भी दिक्कत आया आ देखो साथियों भाई अद्धे पर आप शैम्पू लगा के कपड़े पर शैम्पू लगाओ फिर थोड़ी तसल्ली होगी अब आधा पर आप शैम्पू लगाया और आधा पर लगाया पानी और देखो उल्ली साइड लगाया पानी कोई है डिफरेंस इन दैट तो देखो साथियों यहाँ लगा के अब वो देखो ये अद्धा में और जमी है अद्धा में कौन जमी है अद्धा में और शैम्पू लगा के थान चेक करवा दूँ अभी वो देखो अंदर जमी है नहीं अंदर ही शैम्पू लगा दे वो भी कौन जमा शैम्पू जी कपड़े पर घेर लियो थोड़ा सा रिपियो शैम्पू एंकर में लगाने की जरूरत को नहीं वो शैम्पू थाने कई दिन काम दे जो देखो अंदर लगो थोड़ा सा सही कर लीजिए फिर दिक्कत को नहीं वो देखो साफ कर लिया अब साइडा रहेगी एर है बट शैम्पू लग गया को नहीं वो देखो बाबा हमारा लाग रही पूरी पूरी बहुत ज्यादा धुंधली हवा मार दी इतनी हवा तो आप लेवा ही को नहीं और फिर भी कौन जमा लग रही हो देखो दिख ला तो ड्राइवर भाइयों खास तौर पर थारू मैं एक जरूर अपील करूँ तो सुबह सुबह गाड़ी के कपड़ों मार के सिंगार के बिना अच्छी तरह साफ करके मन दे रहो आपकी जान ज़्यादा प्यारी रखो तो एक शैम्पू पूरी 1 रुपये थार भाई के कहने पर लगा आगे एक शीशो साफ कर लियो भी बाद में 2-3 दिन जरूरत कौन पड़े थे शैम्पू गाड़ी के अंदर रख ला जो
एक मौका था शैम्पू ना मिला बिजोन क्रीम हुआ है डिटोल और शैम्पू का हुआ है दाढ़ी करना क्रीम है किसी लगा लीजिए क्योंकि आधा भारत की ज़िंदगी है जो कि थारा हाथ में हुआ थे मोरी आगे चलाओ तो मेरे बैठी ज़िंदगी सेफ है थे सेफ हो तो मैं सेफ है इन करके अपील भी करा और दुआ भी करा कि थे सेफ रहो तो ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक पहुँचाओ ड्राइवरों तक जय हिंद शीशा बंद कर दो दिन के लिए नहीं बाहर ले करो स्कूल में थोड़ा शैम्पू लगा के ठंडी के रखने को बच्चा लगे ठंडी पूरी